لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، بارئ الخلائق أجمعين، باعث الأنبياء والمرسلين، والصلاة والسلام والتحية والإكرام على البشير النذير السراج المنير سيدنا ونبينا وشفيعنا إن شاء الله أبي القاسم محمد. اللهم صل عليه وعلى أهل بيته مظاهر جلالك وجمالك، واللعن على أعدائهم الشاكين فيهم المنحرفين عنهم أجمعين. أما بعد، فقد قال الله تبارك وتعالى وقوله الحق: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وكونوا مع الصادقين. صلوات بر محمد آل محمد. یہ آیہ مبارکہ جس کی تلاوت کی گئی ہے، ارشاد حضرت حق جل وعلا ہوتا ہے کہ اے صاحبان ایمان، تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. شروع کے تین دن گفتگو یہ ہوئی کہ تقوی کسے کہتے ہیں؟ گناہ کبیرہ سے بچانا. ایک چیز آج اس سلسلے میں ایک نکتے کی طرف اشارہ کر کے پھر آ جاتا ہوں کل والی بات کو آگے بڑھاتے ہوئے، کہ دیکھیے ہمارا آپ کا حال یہ ہے کہ اکثر مجالس پڑھتے ہیں، بعد میں گھر پہنچنے کے بعد اندازہ ہوتا ہے کہ یہ والی بات تو چھوٹ گئی. یہ ہو جاتا ہے. یا اگر ہم نے اس کے بعد یہ جملہ کہا ہوتا تو زیادہ کارگر ہوتا. تو ہم سے آپ سے یہ چوک ہو سکتی ہے بیان میں کہ جو کہنا چاہیے وہ بھول جاتے ہیں، جو نہیں کہنا چاہیے وہ اکثر زبان سے، یہ ہوتا ہے، اکثر ہو جاتا ہے. لیکن کیا یہ چوک قرآن میں ممکن ہے؟ معاذ اللہ، کہ جو نہیں کہنا چاہیے وہ کہا گیا، جو کہنا چاہیے وہ چھوڑ دیا گیا، جو پہلے کہنا چاہیے وہ بعد میں کہہ دیا، جو بعد میں کہنا چاہیے وہ پہلے. بلکہ قرآن کے لیے ایک ایک لفظ معجزہ ہے، ایک ایک حرف معجزہ ہے. زبر زیر، حتیٰ کہ زبر اور زیر بھی قرآن کا اپنا ایک الگ مفہوم رکھتا ہے. اب یہ آیت جو چار دن سے پانچ دن سے ماشاءاللہ چل رہی ہے، ترتیب کیا ہے؟ یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ، اے صاحبان ایمان تقوی اختیار کرو. اس کے بعد قرآن کہتا وکونوا مع الصادقین، اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. اور یہ بات قرآن کی روح سے طے ہو گئی کہ یہاں مراد سچوں سے اہل بیت علیہم السلام ہے. کیا قرآن مجید اس کو پلٹ کے نہیں کہہ سکتا تھا؟ اور اگر پلٹ کے کہتا تو کیا دقت ہوتی؟ پلٹ کے کیا مطلب؟ یعنی کیا قرآن کی ترتیب اس طرح نہیں ہو سکتی تھی؟ یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم، یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین واتقوا اللہ، جو قرآن نے پہلے کہا ہے اے صاحبان ایمان تقوی اختیار کرو اور سچوں کے ساتھ ہو جاؤ. کیا قرآن اس کو پلٹ کے اگر کہہ دیتا تو کیا دقت تھی؟ کہ اے صاحبان ایمان سچوں کے ساتھ ہو جاؤ اور تقوی اختیار کرو. میں نے کہا قرآن کی ترتیب بھی معجزہ ہے. قرآن نے نہیں کہا یا ایھا الذین آمنوا کونوا مع الصادقین واتقوا اللہ، بلکہ قرآن کے پہلے تقوی کی بات کرتا ہے اور پھر سچوں کے ساتھ یعنی اہل بیت کے ساتھ ہو جاؤ. اور تقوی کے لیے کہا گیا، تقوی کیا ہے؟ کہ جہاں آدمی گناہ پر عمل نہ کرے اور واجب چھوٹنے نہ پائے. یہ ترتیب جو ہے بھی ایک طریقے سے عظمت اہل بیت کو ظاہر کر رہی ہے. اگر قرآن یہ کہتا کہ صاحبان ایمان سچوں کے ساتھ ہو جاؤ، تقوی اختیار کرو، تو پھر ہم کو بڑی آزادی تھی
कि मेन चीज ये है पहले इश्क अहले बैत का इजहार कर लो, फिर देखा जाएगा, मौका मिलेगा, चांस होगा तो अपने आप को गुनाह से भी बचा लेंगे। लेकिन कुरान ने तरतीब पलटी है, पहले तकवा, यानी कुरान ये बताना चाहता है कि अहले बैत कोई मामूली शख्सियत नहीं है कि हर कसो नाकस उनसे मोहब्बत का दावा करे। पहले तकवा इख्तियार करो, फिर इस काबिल होगे कि तुम दावा करो कि हम अली वाले हैं, हम हसन वाले हैं, हम हुसैन वाले हैं। सलावात पर मोहम्मद आल मोहम्मद। तो कल ये बात आई कि ये सच्चे किसे कहते हैं। हमारे आपके नजदीक सच्चे वो लोग हैं कि जो सच बोलते हैं, यही बात चली थी ना। लेकिन कुरान की रूह से जिनके साथ हमको रहने को कहा गया है वो खाली ये नहीं कि सच बोलते हैं, बल्कि वो जो कह देते हैं वो हो जाता है। वो चाहें तो पत्थर को सोने में, कल यही बात आई थी ना, चाहें तो पत्थर को सोने में तब्दील कर दें, चाहें तो उनके एक इशारे पर जानवर भी कलाम कर सकता है। और यही वजह है कि पैगंबर ने फरमाया तुम पहचान नहीं सकते हो कि अली क्या है। तुम अजा अली अलैहिस्सलाम को पहचानना तो दूर की बात है, एक दो एक चीजें सुन लीजिए आप, पहचानना तो दूर की बात है। इनके सिलसिले में जो रिवायात है, जो अहादीस है, हमारा आपका हाल तो यह है कि हम उन हदीसों को नहीं समझ सकते, शख्सियत को समझना तो दूर की बात है। मैं दो एक आपको मिसाल देता हूं, सलावात पर मोहम्मद आल। एक रिवायत बहुत मशहूर है, बताइए क्या मतलब हुआ इसका, और इतनी मशहूर है कि मैं आधी पढ़ूंगा आधी आप पढ़ देंगे। क्या मौला ने फरमाया मैं जमीन से ज्यादा, तो मशहूर हुई नहीं हुई आपने, इसका मतलब क्या हुआ, मैं जमीन से ज्यादा आसमान के रास्तों से वाकिफ हूं, इसका क्या मतलब हुआ, इंसाफ से बताइए। यानी माजल्ला अमीरुल मोमिनीन सलामुल्लाह अलैह जमीन के रास्ते कम जानते हैं, आसमान के रास्ते ज्यादा जानते हैं। लेकिन रिवायत क्या है, यही ना, मैं जमीन से ज्यादा आसमान। आपका नाम क्या है, बोलिए। अली, आगे पीछे बोलो अली। तो ये रिजवी हैं, बताओ इसका क्या मतलब हुआ, मैं जमीन से ज्यादा आसमान के रास्तों को जानता हूं, क्या मतलब है, यानी आसमान के रास्ते ज्यादा जानते हैं जमीन के। तो तुम रिजवी हो भैया उस खानदान के, तुम जो चाहो कह लो, हमारी हिम्मत तो नहीं है कहने की माजल्ला कि अमीरुल मोमिनीन कहीं जो अली ये कहते हो कि अगर आसमान के पर्दे हटा दिए जाएं तब भी मेरे यकीन में इजाफा होने वाला नहीं है, उस अमीरुल मोमिनीन के लिए ये कहना कि वो कोई चीज ज्यादा जानते हैं कोई कम जानते हैं, समझ में आने वाली है। लेकिन ये किसी और का फकरा नहीं है ना, मुश्किल ये है, खुद उन्हीं का जुमला है कि मैं जमीन से ज्यादा आसमान के रास्तों को जानता हूं। या अली, हम क्या समझाएं इस मजमे को, माजल्ला मेरी हिम्मत तो नहीं है कहने की कि आपके लिए कहा जाए कि आप फला चीज ज्यादा जानते हैं फला चीज कम जानते हैं। एक आदमी कहता है साहब कि जो है मुझको बायो ज्यादा समझ में आती है, मैथ कम समझ में आता है। तो ठीक है, एक इंसान के लिए तो हो सकता है, लेकिन क्या अली अलैहिस्सलाम के लिए कहा जा सकता है कि आसमान के रास्ते ज्यादा समझ में आते हैं जमीन के रास्ते कम समझ में आते हैं। लेकिन जुमला मौला का है। अच्छा, कोई नई बात भी हमने नहीं कही, इतना मशहूर है कि आपने खुद दोहराया। बोलिए, हम ये हदीस तो समझ नहीं सकते, अली को क्या समझेंगे, तो क्या करें, हदीस का इनकार कर दें, ये हदीस गलत है, ये हदीस ज़ईफ है, कहीं भी नहीं कर सकते। हर वो चीज जो हमारी अकल में ना आए, कोई जरूरी थोड़ी है कि वो गलत हो। बहुत सी चीज, मौला ने फरमाया जिस जमाने में लोगों की समझ में आता मैं चाहूं तो पानी से रोशनी पैदा कर दूं, जिस जमाने में मौला ने यह कहा लोगों की समझ में आती बात, लेकिन आज हर आदमी समझता है, मतलब क्या हुआ। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूं, एक मिनट में समझ में आ जाएगी हदीस कह क्या रही है। सलावात पर मोहम्मद आल मोहम्मद।
ला मुनाकशत फिल मिसाल, मिसाल में आप ये बहस नहीं कर सकते कि सही है कि झूठ है कि गलत है, मिसाल दी ही जाती है बात को जहन से करीब करने के लिए। अब मैं आपको एक मिसाल देता हूं, पता नहीं आपने अपने अभी देखा होगा पाकिस्तान वगैरह में भी, हमारे शहर में भी ये होता था कि जब बसों वगैरह से सफर करते थे तो बस शुरू होने के पहले कुछ आ जाते थे किताब बेचने वाले, तो वो अपना बसों में देखा होगा ना आपके अभी होगा कि साहब आपकी बस के चलने में भी थोड़ा वक्त है तो आप ये जो है वो सुन लीजिए किताब के बारे में। मैं इत्तेफाक से जा रहा था कहीं, बस के ऊपर बैठा था कि इत्तेफाक से एक डॉक्टर साहब आ गए जो चाइल्ड स्पेशलिस्ट, और हमारे यहाँ कहते हैं CMO चीफ मेडिकल ऑफिसर थे बगल के शहर में, वो भी आके बैठ गए मेरे पास। तो मैंने कहा डॉक्टर साहब खैरियत आज गए, कहने हाँ वो ड्राइवर छुट्टी चला गया क्या हो, बहुत ज़रूरी था, तो मैंने कहा बस से चला चलो। इतने में आके किताब बेचने वाले ने शुरू किया, तो पहले तो अपनी तबलीग करते हैं ना कि इस किताब में क्या है, तो उन्होंने साहब बस की छत पे दो उंगलियां यूं मारी, आपकी बस के चलने में वक्त है जरा सा कुछ हमारी किताब के बारे में सुन लीजिए। वो कौन सा जज है जिसने उल्टे होके फैसला लिखा, वो कौन सा गांव है जहां बकरा दूध देता है, वो कौन सा मुल्क है जहां कपड़े पर अखबार निकलता है, ऐसी ऐसी चीजें तभी तो आदमी किताब खरीदेगा। वो कौन से जो है वो मुल्क है जहां लोग बालू से गुस्ल करते हैं, और हम लोग ताज्जुब से सुन रहे हैं उसको। इतने में उसने कहा कि और वो क्या वजह है कि बच्चा फरवरी में कम रोता है। तो मैंने तो जैसे सारी बातें सुन ली, ये भी सुन लिया, मगर डॉक्टर साहब थे चाइल्ड स्पेशलिस्ट, उन्होंने कहा यार ये तो मुझको भी नहीं पता कि बच्चा फरवरी में क्यों कम रोता है, क्या वजह है। तो आदमी वो जल्दी से जेब से उन्होंने 10 का नोट निकाला, 10 रुपए की कुछ किताब थी, कहा लाओ भैया दे दो, किताब खरीद ली उन्होंने 10 रुपए में, उसका मकसद बेचना था, उसने इस अंदाज से बेच लिया। अब डॉक्टर साहब ने जल्दी से वो सफा खोला जहां ये लिखा हो कि बच्चा फरवरी में क्यों कम रोता है। अब जो उन्होंने पढ़ा लगे जोर से हंसने, मैंने क्या हुआ डॉक्टर साहब, कह लीजिए आप ही पढ़ लीजिए। अब जो मैंने पढ़ा, समझे कि नहीं समझे, बच्चा फरवरी में कम रोता है, वजह फरवरी में दिन ही कम होते हैं। क्या मतलब हुआ, यानी बच्चा कम ज्यादा नहीं रोता, बच्चा जितना फरवरी में रोता है उतना मार्च में रोता है उतना अप्रैल में रोता है। अप्रैल में 30 दिन है तो 30 दिन रोएगा, मार्च में 31 दिन है तो 31 दिन रोएगा, फरवरी में 28 दिन है 29 दिन है तो 28 दिन रोएगा। बच्चा कम ज्यादा नहीं रोता, महीनों के दिन कम ज्यादा है। वैसे ही अली कम ज्यादा नहीं जानते, आसमान के रास्ते ज्यादा है जमीन के रास्ते कम। सलावात बर मोहम्मद आल, एक हदीस तो हम समझ नहीं सकते, हम क्या समझेंगे मौला की जात क्या है। और सुना दें आपको पैगंबर की, फिर आता हूं एक मौला की हदीस और सुनाऊंगा। पैगंबर की हदीस है वो भी मशहूर है, वो भी आपको पता होगी, लेकिन गौर कीजिए क्या वाकई फजी। पैगंबर फरमाते हैं या अली अंत बिमंजिलतिल काबा, अली जोर से, मैंने कल कहा उनसे कि यार मेंबर थोड़ा नीचे रखो तो पब्लिक से करीब रहने में ज्यादा लुत्फ आता है, तो उनका नहीं साहब कैमरे इस तरह से सेट है क्या है बहरहाल। तो फनकार लोगों का कहना है कि जितना जाकिर मजमे से करीब होगा उतना मजमे का भी दिल लगेगा और पढ़ने वाले का भी दिल लगेगा। चलिए इंशाल्लाह आइंदा कभी जाए सलावात पर अगले साल से। मिंबर ऊपर रखने से प्रोग्राम बड़ा नहीं होता, पब्लिक की तवज्जो से जो है वो बस मकबूल हो जाए तो प्रोग्राम बड़ा। पैगंबर ने फरमाया या अली अंत बिमंजिलतिल काबा, अली तुम्हारी मिसाल, बोलिए। अब एक सवाल का जवाब आप दीजिए, काबा अफजल के अली, बोलिए रिजवी साहब। मौला दलील, अब उसको मैं समझा देता हूं ताकि खूब बैठ जाए। देखिए सोचने में तो कोई फर्क नहीं पड़ता ना, जो चाहिए सोच लीजिए, अल्लाह हमको जो है वो यहाँ का वजीर आजम बना दे,
सोचने में क्या जाता है? जो कुछ आदमी सोचता है उसकी दो किस्में हैं, या वो चीज मौजूद है या मौजूद नहीं है। मेरे जेब में 50 पाउंड है, दिमाग में ये है कि 50 लाख है, अफजल कौन है? उस ख्याल का कोई मतलब नहीं है ना जो जेब में है। तो जो कुछ इंसान के जहन में आता है उसकी दो किस्में हैं, या वो चीज मौजूद है या मौजूद, अफजल और अशरफ कौन है? जो चीज मौजूद है, तमाम मौजूदात उनकी दो किस्में हैं, या उनके अंदर बढ़ने की सलाहियत है या बढ़ने की सलाहियत नहीं है। जैसे पत्थर है, ईंट है, नहीं बढ़ता, लेकिन उसके मुकाबले में दरख्त है। तो अब तमाम मौजूदात उनकी दो किस्में हैं, या उसमें बढ़ने की सलाहियत है या बढ़ने की सलाहियत। अशरफ और अफजल कौन है? जिसके अंदर बढ़ने की सलाहियत। तमाम बढ़ने वाली चीजें उनकी दो किस्में हैं, या उसके अंदर हिस पाई जाती है, महसूस कर सकते, या हिस नहीं पाई जाती। अफजल और अशरफ कौन है? जिसके अंदर भाई बढ़ने की सलाहियत जो है वो दरख्त में भी है, जानवर में भी है, लेकिन दरख्त के अंदर हिस नहीं, जानवर के अंदर हिस है। तो अशरफ और अफजल कौन है? जिसके अंदर हिस पाई जाती है। तमाम हसास जिसके अंदर हिस है उनकी दो किस्में हैं, या उनके पास अकल है या अकल नहीं है। तो इंसान के अंदर भी तो हिस है ना। अशरफ और अफजल कौन है? जिनके अंदर अकल पाई जाती हो। तमाम अकल वाले उनकी दो किस्में हैं, या आलिम है या जाहिल। अशरफ और अफजल कौन है? आलिम। तमाम उलमा उनकी दो किस्में हैं, या जाहिल पैदा हुए, यहां आके इल्म हासिल किया, या वहां से इल्म लेके आए। अब बोलिए अशरफ और अफजल कौन? जो उधर से। अली कौन है? जो उधर से इल्म लेके आए। तो अशरफ कायनात कौन हुआ? मौला। और काबा क्या है? जिसके अंदर बढ़ने की भी सलाहियत नहीं है। आप कहेंगे साहब नहीं, काबे की निस्बत खुदा के, वो बैतुल्लाह है, इसलिए काबा अफजल। मैंने कहा एक ही निस्बत तो है, काहे की बैतुल्लाह, और इधर ऐनुल्लाह, वजहुल्लाह, लिसानुल्लाह, खलीफतुल्लाह, वलीहुल्लाह, कितनी किस्में। अब बताइए बेटा, अली अफजल के काबा, तो अब यहां तक हम आपको धीरे धीरे ले आए। क्या तय हुआ? अली अफजल के काबा। जवाब बोलिए अली। हो गई बात। अब अगर अली सबसे अफजल हैं, उनको छोटी चीज से निस्बत देना, तशबीह करना, ये अली को बढ़ाना है कि घटाना? बोलिए घटा। तो रसूलुल्लाह क्या फरमा रहे? अगर फरमाते हैं काबा जस्ट लाइक अली, तो काबे की हैसियत बढ़ जाती। लेकिन फरमाया अली तुम्हारी मिसाल काबे की सी। या रसूल अल्लाह, ये आप मौला को हमारे बढ़ा रहे हैं घटा रहे हैं? अजब नहीं पैगंबर जवाब दें, क्यों? ये काम तो तुम रोज करते हो, मैंने कौन सा नया काम कर दिया? तो इंसान अफजल है कि जानवर? बोलिए बेटा है? आपने क्या नाम बताया था? अली। अब ये साहब वहां से आ रहे थे, मैं इनको मसलन फर्ज कीजिए जानता हूं, आजा भाई आजा। अरे ये अली भाई माशाल्लाह जैसे शेर। तो शेर अफजल है कि इंसान? इंसान ना। तो हमने इनको जानवर से तशबीह दी, मगर इनको बुरा नहीं लगा। कहती तो तुम रोज करते हो ना, तुम भी तो इंसान को जानवर से, बड़ी चीज को छोटी चीज से तशबीह दी कि नहीं दी? अच्छा, उसके बरखिलाफ ये चले गए हिंदुस्तान अली भाई, और पता चला कि साहब यहाँ लखनऊ के करीब ही में फैजाबाद है, लाओ यार मौलाना से मिलाएं। गए मौलाना, गायब। खैर हमारे लड़के वड़के से मिल के आ गए, फिर यहाँ मुलाकात हुई। कल लगे हम गए थे, आपसे नहीं मुलाकात हुई, आपके साहबजादे से मुलाकात हुई माशाल्लाह।
क्या तनो तोष है रे मौलाना, आपका लड़का जैसे गधा। अब बताइए, अब हमको अच्छा लगेगा कि बुरा लगेगा? खूब हमने इनको जानवर से तशबीह दी थी, इनको बुरा नहीं लगा। इन्होंने हमारे लड़के को जानवर से तशबीह दे दी तो बुरा लग गया। तो इसका मतलब मामला तशबीह का नहीं, कुछ और है। सलावात बर मोहम्मद। अब धीरे धीरे आइए, तशबीह के चार अरकान होते हैं। अगर सही तशबीह करनी है तो उसके कितने रुकन होंगे? चार। एक एक मैं धीरे धीरे समझाऊंगा। एक का नाम है मुशब्बह, एक का नाम है मुशब्बहुन बे, तीसरी चीज कहलाती है हर्फ तशबीह, चौथी चीज कहलाती है वजह शबह। ये आपके बेटे हैं जो बगल में हैं आपके, क्या नाम है इनका? अनजर, असगर। तो अब मैंने कहा कि असगर मिसल शेर के, अब तो मुतवज्जे हो गए। ये खेल रहे थे, मैंने कहा चलो इसको ही ले, अब देखिए मुतवज्जे हो गए। ये भी एक तरीका है लोगों को मुतवज्जे करने का। सीधे बैठो, सलावात पर मोहम्मद। तो अब हमने इनको कहा असगर मिसल शेर के। इसमें चार चीजें हैं। एक है मुशब्बह, जिसको तशबीह दी जाए, किसको तशबीह दी गई? असगर। दूसरा है मुशब्बहुन बे, जिससे तशबीह दी जाए। असगर को किससे तशबीह दी गई? शेर से। तीसरी चीज है हर्फ तशबीह, कौन सा? असगर मिसल शेर के। तो मिसल या अरबी में काफ, ये हुआ हर्फ तशबीह। ये तीन हो गए, मेन चीज है चौथी। चौथी चीज क्या? वजह है शबह। आपने क्यों असगर को शेर से तशबीह दी? शेर के पूंछ है, असगर के भी पूंछ है, इसलिए शेर हैं? कहा ना, शेर के बड़े बड़े नाखून हैं, 3 महीने से इनकी अम्मा ने इनका नाखून नहीं काटा है, इसलिए ये शेर हैं। शेर अपने से कमजोरों पर जुल्म करता है, ये भी अपने छोटे भाई बहनों पे जुल्म करते हैं, इसलिए शेर हैं। शेर दरिंदा है, कच्चा गोश्त खाता है, क्या ये भी उबलते उबलते 2 किलो खा जाते हैं, इसलिए शेर हैं? का कुछ नहीं। हमने कहा तब क्यों कहा कि असगर मिसल शेर के? का शेर के अंदर एक चीज और है जिसको कहते हैं जुरअत, जिसको कहते हैं हिम्मत। उस जुरअत की बुनियाद पर शेर की खसूसियत यह है कि अपने से 10 गुना बड़े जानवर पर हमला कर देता है। तो हमने असगर को जब तशबीह दी शेर से, तो शेर की पूंछ नहीं देखी, शेर के बड़े बड़े नाखून नहीं देखे, शेर की दरिंदगी नहीं देखी, शेर का जालिम होना नहीं देखा। फिर क्यों कहा? का शेर की जुरअत, इसलिए हमने कहा असगर मिसल शेर के। तो अब अगर किसी चीज को किसी चीज से मिसाल दी जा रही है, तो पहले वजह शबह देखनी पड़ेगी कि किस बिना पर तशबीह दी। पैगंबर ने कहा अली तुम्हारी मिसाल मिसल काबे के, तो जब काबे से तशबीह दे रहे थे तो काबे के ईंट को नहीं देखा, काबे के पत्थर को नहीं देखा, काबे के बेजान होने को नहीं देखा। कब फिर कौन सी खसूसियत काबे में है जिसकी वजह से नबी ने तशबीह दी है? सलावात बर मोहम्मद व आले मोहम्मद। जल्दी जल्दी, फिर वजह क्या है, क्यों तशबीह दी? जवाब, हज कर चुके आप? हज कर चुके? फिर काबे की जियारत का शौक है नहीं है? है ना, आजकल बहुत महंगा हो गया, बहुत महंगा हो गया। हम लोगों ने 2016 में जब किया, हिंदुस्तानी रुपए में 1.5 लाख रुपए लगे थे, आज सुना है कि 5 के ऊपर है, समझ गए, 5-6 साल के अंदर। तो आसान काम, तो मुझसे मिलिए, मैं आपको बहुत आसान तरीका बताऊंगा। हज नहीं होगा, लेकिन ये कम से कम काबे की जियारत तो आप कर ही लेंगे। कब वो क्या? मैंने कहा मैं आपको एक दुआ बताऊंगा, 2 लाइन की है। आप गोश्त लहसुन प्याज ये सब खाना छोड़ दीजिए, और ये जगह बढ़िया है, समझ गए आप, बड़ी जगह, यहाँ एक दायरा बना के सर्किल बना के बैठ जाइए, और 40 दिन तक ये दुआ जो मैं आपको बता रहा हूँ उसको पढ़िए आप। फिर क्या होगा? मैंने कहा 40वें दिन मक्के से काबा चलेगा, यहाँ आ जाएगा, आप भी जियारत कर लीजिए,
तवाफ कर लीजिए और दिल चाहे तो बाहर टिकट लगा दीजिए, थोड़ी सी आमदनी भी हो जाएगी, बकिया लोग भी तवाफ कर लेंगे। मैं अगर मेंबर पर सर पर कुरान रख के कहूँ कि मेरे पास ऐसी दुआ है कि अगर आप उसको 40 दिन पढ़ ले जाएं तो काबे से उठ के जो है वो मक्के से उठ के काबा यहाँ आ जाएगा, कोई मेरी बात मानेगा? हर आदमी कहेगा पहले तो इनको कहीं डॉक्टर के यहाँ ले जाओ, और नहीं हो रहा है मामला तो इनको भेजो हिंदुस्तान। एक आप पागल आदमी को बिठला दिया मेंबर के ऊपर। मैं साहब कुरान रख के सर पे कह रहा हूँ, कुछ कहो, यही तो खसूसियत है काबे की कि काबा किसी के पास नहीं जाता, जिसको गरज हो वो काबे के पास आता है। अली तुम्हारी मिसाल काबे की सी है, जिसको गरज हो वो अली के पास आएगा, अली को कहीं जाने की जरूरत नहीं। दो हदीस हमने आपको सुनाई, ये दोनों हदीस आए, क्या मतलब हुआ? एक और सुना दे या एकाध किस्सा सुना दे, बोर हो जाएंगे। अच्छा चलिए तो एक सलावत बरमा, इसका मतलब बताइए आप जल्दी जल्दी। कुरान नबी के बारे में क्या कहता है? कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम। पैगंबर आप कह दीजिए मैं तुम्हारे जैसा बशर हूं। ये कहां है? सूरह मुबारक है कहफ में। बाकायदा आयत है, हदीस नहीं है कि आप कहिए कमजोर है ज़ईफ़ है। जाके सूरह कहफ 15वें पारे में उठाइए, पढ़िए। उसमें सीधे सीधे कुरान में कुल कह दीजिए इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, मैं तुम्हारे जैसा, बोलिए। अच्छा एक बात बताइए, अब अगर मामला आ जाए अली अफजल के काबा तो कह दिया अली आपने, लेकिन अगर पैगंबर और अली का मामला आ जाए तो रसूलुल्लाह के सदके में दुनिया खल्क हुई है, कायनात में कोई पैगंबर के बराबर नहीं हो सकता, समझ गए आप ना? सैयदुल अंबिया सैयदुल औलिया, पैगंबर से बड़ा कौन है? और पैगंबर के लिए कुरान कहता कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, कह दीजिए मैं तुम्हारे जैसा बशर हूं। यह हुआ कुरान। उधर अली फरमाते हैं अपने बारे में नज़लूनी अनिर रुबूबिया, हमको अल्लाह मत कहना रब मत कहना, नज़लूनी अनिर रुबूबिया, हमको रब से नीचे रखो। का ठीक है साहब, ये तो अच्छी बात है, तो कहें क्या आपको? आप इंसान है का ना, वरफाऊ अन्नी हदूद अल बशरिया, हमको बशरियत के हदूद से ऊपर रखो। अब कैसे सेट होगा? अली कहते हैं कि हमको ठीक है अल्लाह मत कहो, लेकिन हमको अपने जैसा बशर भी मत कहो। कुरान कहता कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, कहां जाएं हम लोग? सलावत, फंस गया ना केस। एक तरफ कुरान है, एक तरफ ये नहजुल बलागा है। नज़लूनी अनिर रुबूबिया, हमको रुबूबियत से नीचे रखो, हम रब नहीं है। वरफाऊ अन्नी हदूद अल बशरिया, और हमको हमको बशरियत के। अच्छा ये बताइए अशरफ मखलूकात कौन है? इंसान। इंसान के ऊपर कोई मखलूक है? ना। इंसान के बाद कौन है? कोई मखलूक ने डायरेक्ट खालिक है। तो आप अगर आपको हम इंसान ना कहें अपने जैसा तो कहें क्या? आप कहते हैं अल्लाह भी मत कहो, आप कहते हैं अपने जैसा इंसान भी मत कहो। उधर कुरान कहता कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, खुद पैगंबर को तो कुरान कहता है मैं तुम्हारे जैसा बशर हूं, आप कहते हम तो कहें तो क्या कहें? कहे सुनो पब्लिक को आधी आयत पढ़ के बेवकूफ मत बनाओ। इससे इनकार नहीं है कि कुरान में है कुल इन्नमा अना बशरुन मिस्लुकुम, लेकिन आधी आयत पढ़ के पब्लिक को, वरना आधी आयत पढ़ के अगर बयान करना तो हम तो कह देंगे कुरान में लिखा है नमाज मत पढ़ो। लिखा है नहीं लिखा है? ला तकरबुस सलात,
नमाज के करीब मत जाओ। वह अन तुम सुकारा छोड़ दिया ना तुमने। वैसे ही यहां क्या खाली कुरान ने इतना कहा है, कोले नमा अना बशरुन मिस्लकुम, अगला वाला बताओ आगे क्या है। अभी तो कुरान है ना, जब कुरान पढ़ो तो पूरी पढ़ो ना आयत। अब इरशाद हुआ कोले इन नमा अना बशरुन मिस्लकुम यूहा इलाई, आप कह दीजिए मैं तुम्हारे जैसा बशर हूं बट मेरे ऊपर वही नाजिल होती है। ये एक चीज से कितना फर्क पड़ता है अभी समझाता हूं। सलवात बर मोहम्मद आले मोहम्मद। अब मेरे सवालों का जवाब, घोड़ा कौन है? हैवान। गधा हैवान, इंसान बोलिए, हैवान। इंसान भी हैवान है, हैवान यानी जिसके अंदर हयात हो। इसीलिए आपके उर्दू में जब बोलते हैं हैवान को क्या बोलते हैं? जानवर। जानवर जिसके अंदर जान हो। तो घोड़ा भी हैवान, गधा भी हैवान, खच्चर भी हैवान, हम आप भी हैवान। और दोनों की हैवानियत में कोई फर्क, आप देखिए जितनी हैवानियत घोड़े में है उतनी हमारे आपके अंदर है कि नहीं है। घोड़े को भूख लगती है बोलिए, हमको आपको? घोड़े को गुस्सा आता है हमको आपको? घोड़े के अंदर शहवत है, नस्ल बढ़ती है हमारे आपके अंदर? घोड़ा थकता है सोता है। यानी जितनी हैवानियत एक जानवर के अंदर है वो पूरी पूरी हैवानियत हमारे आपके अंदर है। का फिर हम में और घोड़े में फर्क क्या है? का घोड़ा सिर्फ हैवान है, हम हैवान नातिक हैं। उसके अंदर सिर्फ हैवानियत है, हमारे अंदर हैवान होने के साथ साथ क्या है? अक्ल है। एक जरा सी अक्ल बढ़ गई तो सारे दुनिया के जानवर मिल के चाहें तो इस अक्ल वाले हैवान को पहचानना चाहें तो पहचान सकते हैं? बोलिए। अच्छा यही नहीं कि वो पहचान नहीं सकते, सारी दुनिया के इंसान मिल के चाहें कि एक घोड़े को अपनी हैसियत समझा दें, समझा सकते हैं? का जो फर्क एक हैवान और हैवान नातिक में है वही फर्क बशर रसूलुल्लाह भी हैं, बशर हम भी हैं। हम खाली बशर हैं, वो बशर हैं जिसके ऊपर वही नाजिल होती है। जैसे हैवान और हैवान नातिक में फर्क है वैसे ही खाकी बशर और नूरी बशर में फर्क है। जैसे सारी दुनिया के हैवान मिलके हैवान नातिक की एक सिफत नहीं समझ सकते वैसे ही दुनिया भर के बशर मिलके नूरी बशर की एक सिफत को नहीं समझ सकते। सलावत दर मोहम्मद। हो गई बात? ये तो हो गई कि आप ये ना कहिए कि रसूलुल्लाह के लिए तो कुरान ने कहा है कि अना बशरुन मिस्लकुम, ना आगे शर्त लगी हुई है यूहा इलाय, लिहाजा रसूलुल्लाह भी हमारे जैसे बशर नहीं है। अली बिन ने भी यही कहा हम तुम्हारे जैसे, तो साहब हमारे जैसे नहीं है तो हैं क्या आप? अल्लाह भी नहीं कह सकते। सलावत बर मोहम्मद आलिम। बस तमाम। अब आइए मैं आपसे एक सवाल करता हूं, हो सकता है कहीं क्लिप व्लिप में सुना भी हो आपने, दरे खैबर का वजन कितना था अली भाई? 320 कुंटल। मैंने पढ़ा भी नहीं है कहीं, हमारे पड़ोस में वहाँ एक डॉक्टर साहब हैं वो बड़े शौकीन हैं मुताले के, तो एक दिन ऐसे ही बात निकली तो उन्होंने कहा मेरे पास किताब है मुहद्दिस देहलवी की, और मुहद्दिस देहलवी ने लिखा है कितना? 320 कुंटल। ये जितने हम लोग हैं, बाहर वालों को भी मिला लीजिए, औरतों को भी मिला लीजिए, संगत वालों को, सब मिल करके क्या इस जो है वो उसको हिला सकते हैं दरे खैबर को? नहीं ना। अमीरुल मोमिनीन ने क्या किया बोलिए अली भाई? दो उंगलियों से। उसके बाद क्या हुआ? हाथ पर। उसके बाद क्या हुआ? पूरी फौज उस पर से
अच्छा, जब आदमी के बस में कोई चीज नहीं होती, ताज्जुब होता है, तो वो ऐसे दे, ना निगाह ऊपर जा रही है ना नीचे आ रही है। कह ये कहां से कह दिया तुमने? मैंने कहा रिवायत बताई। कहा लिखा? मैंने कहा लिखा नहीं है। कहा तब? मैंने कहा अभी बताइए आप। अब अली के हाथ पे दरे खैबर है, पूरी फौज अली के हाथ के ऊपर से गुजर रही है। लोगों ने कहा या रसूल अल्लाह अली को देखिए, या रसूल अल्लाह अली को देखिए। पैगंबर ने कहा मैं हाथ क्या देखते हो, पैर देखो। इसका मतलब क्या हुआ कि उनकी निगाह वहीं टिक गई, नीचे गई नहीं, वरना नबी क्यों कहते? अब यहां पर सवाल, मौला इतना बड़ा काम दरे खैबर का उखाड़ना, वो जितने पूरे लोग हैं मिल के नहीं कर सकते, यही क्या कम है? ये जमीन से पैर क्यों उठा लिया? तो एक सलवात पढ़िए और तमाम। या अमीरुल मोमिनीन, आपने क्यों ऐसा किया? ये खुद दरे खैबर का उखाड़ना मामूली चीज तो नहीं है ना, ये जमीन से पैर उठाने की क्या जरूरत है? अजब नहीं मौला जवाब दें, दरे खैबर उखाड़ा था उस वक्त जरूरत थी इस्लाम की फतह की। कम ने कहा ठीक है वो हो गया, ये पैर का, ये पैर उठाया है तुम लोगों के लिए, हम लोगों के लिए। कहा हां, सलवात पढ़िए, कैसे समझाता हूं मैं आपको। आप लोग तो हमसे ज्यादा टीवी वी देखते होंगे, बहुत पहले कभी देखा था हमने कहीं कि कोई आदमी था साहब, वो मूंछों से कार खींच रहा था, सुना था ना? हम आप कर सकते हैं ये काम? मूंछ तो छोड़िए, मैं खाल के निकल जाएगी। तो हम भी तो आदमी हैं, और वो कैसे मूंछों से कार खींचे ले रहा है? जवाब, उसने मश्क किया, उसने मेहनत की है, उसने रियाज किया है। अजब नहीं मौला कहें, अगर हम ये काम न करते ना, तो कल को जानते ये लोग क्या कह देते? हमें आज के जमाने में आदमी जब मूंछों से कार खींच सकता है, मिलावट के दौर में, तब तो खालिस चीजें थी, और अली अलैहिस्सलाम तो एक्स्ट्रा आर्डनरी थे ही, थोड़ा और मश्क कर ली, रियाज कर लिया, दरे खैबर रुके, कौन सी बड़ी बात है? जब कोई ये एतराज करे तो उसके लिए पैर उठा लिया है। अगर कोई कहे कौन सी बड़ी बात है, तब तुम उससे कह देना वो तो दरे खैबर था ना उनके हाथ में, तुम खाली हाथ, कपड़ा भी उतार दो, बस जितना वाजिब है उतना पहनो, उठाओ एक पैर, उठा लेगा, कहा दूसरा उठाओ, जवाब, उठ जाएगा, कहा भैया गिर जाएंगे, कहा क्यों गिर जाओगे, कहा इसलिए कि ये भी खाक का है और ये भी खाक है, कशिश है, खाक खाक को खींच लेगी, का इसलिए हमने दोनों पैर जमीन से उठा लिया है कि मुझे रब न कहना कि जिस्म रखता हूं, अपने जैसा न कहना कि मैं नूरी मखलूक हूं, तुम्हारी तरह खाकी नहीं। अली, या अली, हुब्बुक ईमानुन व बुग्ज़ुक कुफ्रुन व नफाक। अली, तुम्हारी मोहब्बत ईमान है, तुम्हारी दुश्मनी को एक चीज मगर और सुन लीजिए। अरे पहले मेरे दिमाग में आना चाहिए था तो उधर जाता, इसको सुन लीजिए। तो बुनियाद क्या है, कल भी शायद बात आई थी, पूरे दीन की असास काहे पर है? इश्क अली पर है ना, मोहब्बत अली अलैहिस्सलातु वस्सलाम पर। लेकिन दावा अलग चीज है और मुहिब होना एक अलग चीज है। एक सलवात पढ़िए, एक तो एक रिवायतें आपको सुनाता हूं और बस तमाम। इनके यहां कितना नहीं देखा जाता, कैसा देखा जाता। दो एक चीजें छोट, एक पैगंबर है और असहाब, जैसे अब मैं यहां बैठा हूं तो सामने से अगर कोई आएगा मैं देख सकता हूं, आप लोग रसूलुल्लाह हैं, असहाबे किराम हैं,
तशरीफ फरमा है कि तब तक सामने से एक आदमी आता दिखाई दिया। पैगंबर ने फरमाया ये जो आ रहा था आज इसने ऐसा अमल किया है कि अगर इसकी नेकी दुनिया के गुनाहगारों पर बांट दी जाए सब बहिश्ती हो जाएंगे। तो ताज्जुब की बात है कि नहीं है? मुड़ करके किसी अरे कौन है यार ये? अब जो देखा तो कोई ना बड़ा आदमी लग रहा था, ना मिलियनेयर लग रहा था, है ना, ना जो है कोई बहुत ऑफिसर टाइप का, एक मामूली सा पुराने फटे कपड़े। एक साहब से नहीं बर्दाश्त हुआ, वो उठ के पहुंच गए, भैया सुनो जरा। जी फरमाइए। कह यार तुमने आज क्या किया है? कह क्यों? कह तुम्हारे लिए रसूलुल्लाह ने बड़ी अजीब हदीस इरशाद फरमाई है। कह क्या फरमाया? कह नबी ने कहा है कि आज इसने जो अमल किया है अगर उसका सवाब दुनिया के गुनाहगारों पर बांट दिया जाए सब बहिश्ती हो जाएंगे। क्या किया तुमने? कहा आज तो कोई खास नहीं किया, बल्कि रोज जो करते थे आज वही पूरा नहीं हुआ, उसमें भी कमी आ गई। कहा तो ये बताओ फिर रोज क्या करते थे? ये सुन लीजिए और बताता हूं मसाइब की तरह। कहा ये बताओ तुम लोगों ने नबी की हदीस सुनी है कि नहीं सुनी है? अन्नज़रो इला वजह अलीन, बोलिए, इबादत, अली के चेहरे की तरफ निगाह करना सुना है? कहा हाँ सुना है। कहा तुम लोगों ने सुना है, मैं इस पर अमल करता हूं। क्या मतलब? कहा रोज जब मैं अपने घर से निकलता हूं काम पर, उधर जाता हूं मौला की तरफ जियारत करता हूं, तब काम पे जाता हूं। आज इत्तेफाक से लेट हो गया, अब मुझको ये टेंशन कि उधर जाता हूं तो काम पर लेट हो जाऊंगा, और अगर नहीं जाता हूं तो रसूलुल्लाह की बताई हुई इबादत आज छूट जाती है। करूं तो क्या करूं? आगे पीछे और आ जाऊं ना जाऊं, जाऊं ना जाऊं। अचानक जहन में ख्याल आया कि नबी ने ये थोड़ी कहा कि जाओ बैठो सलाम करो हाथ चूमो। नबी ने कहा नज़र इला वजह अली, अली के चेहरे को देखना, तो जाना जरूरी थोड़ी, तो दूर से भी दिख सकते हैं। तो आज मेरे पास टाइम नहीं था तो मैं उधर से गुजरा और दूर से बस एक मोहब्बत की निगाह अली पे डालता हुआ चला गया। रोज जाता था, सलाम करता था, बैठता था, रोज का सवाब बयान नहीं हुआ, आज खाली दूर से एक निगाह डाल के चला गया। पैगंबर ने फरमाया इस निगाह का सवाब इतना है कि अगर दुनिया के गुनाहगारों पर बांट दिया जाए तो सब बहिश्ती हो जाएंगे। तो इसका मतलब इनके यहाँ कितना नहीं देखा जाता, नीयत कितनी साफ है वो देखी जाएगी। सलावात बर मोहम्मद आलम। एक तालिब इल्म नजफ अशरफ में, तालिब इल्म रोजाना आदत नमाज सुबह हरम अमीरुल मोमिनीन में जमात के साथ, और उसके बाद जियारत पढ़ना, जियारत पढ़ के आना। गरीब तालिब इल्म। अच्छा उस जमाने में इतना जो है वो मराजे के पास भी नहीं होता था कि वो शहरिया वहरिया दे सकें। अब वो गांव वाँव से कोई काफिला आएगा, बाप कुछ भेजेंगे तो देखा जाएगा, लेकिन यहाँ जो ज़रूरियात हैं वो तो कुछ जो है वो इनसे कर्ज ले लिया कि काफिला आएगा गांव से, बाबा कुछ भेजेंगे तो मैं दे दूंगा तुम्हारा। अब टाइम गुजरता गया गुजरता गया। एक दिन जो है वो जिसका कर्ज था वो आया, कहने लगा भाई कब तक चलेगा? का मतलब का बहुत दिन हो गया भाई, मेरा पैसा दे दो। का भाई नहीं है, एक काम करो थोड़ा सी मोहलत और दे दो, मैं इंशाल्लाह अदा कर। कहा ना आज फाइनल, मेरा पैसा दीजिए। कहा नहीं है। कहा एक सौदा कर लो। कहा क्या? कहा रोज आना जाते हो अमीरुल मोमिनीन के रोजे पर जियारत के लिए, वो भी एक बहाना बना रहा था कि इसको माफ कर दें बेचारे को, रोज आना जाते हो हरम अमीरुल मोमिनीन में जियारत के लिए। कहा हाँ। कहा चलो सौदा कर लो, मैं अपना कर्ज माफ करता हूं, तुम एक जियारत मुझको दे दो। उसने सोचा, फिर उसने कहा यह सौदा बराबर का नहीं है, गुर्बत तो आज है कल खत्म हो जाएगी, आदमी की जेब कट जाती है, दो चार दिन अफसोस होता है, उसके बाद साल भर के बाद हंस हंस के सुनाता है ना, भूल जाता है।
तो ये पैसा कोई, लेकिन ये जियारत, ये हश्र में काम आने वाली, नश्र में काम आने वाली, सिरात में काम आने वाली, कब्र में काम आने वाली, ये सौदा बराबर का नहीं है। उसने कहा भाई हमको टाइम दे दो, हम इंशाल्लाह इनका ना, आज आखिरी दिन है, या पैसा या जियारत। तब तक इसको याद आ गया, एक सलवार पढ़िए मोहम्मद वाले मोहम्मद और तमाम, तब तक इसको याद आ गया। ये मत सोचिए कि हमारा फला अमल उसकी कोई हैसियत नहीं है, अमल नहीं देखा जाता है, इखलास देखा जाता है। तो ये जो रोज जाता था जियारत के लिए, एक दिन इसके साथ वाकया ये हुआ कि अब जो आज आंख खुली तो मालूम हुआ गुस्ल वाजिब है। गुर्बत ऐसी कि अब सुबह होगी किसी से दो चार रुपए कर्ज लेंगे तब जाएंगे हमाम गुस्ल करेंगे। नमाज तो तयम्मुम करके अपने कमरे में पढ़ सकता है लेकिन हरम में दाखिल नहीं हो सकता। नमाज पढ़ ली, दिल बेचैन है क्या करें, हरम में जा नहीं सकते, ऐसा आशिक कि दिल नहीं माना, हॉस्टल से निकल आया, रोजे में जा नहीं सकता, हरम में जा नहीं सकता, हरम के सामने वाली सड़क पे खड़ा हुआ, दूर से ऐसा गुंबद तो दूर से दिख जाएगा ना, दूर से ऐसा ही देखता है प्यार से अमीरुल मोमिनीन के गुंबद को, कहता है मौला मेरी मजबूरी जानते हैं आप, आज आपकी बारगाह में नहीं आ सकता, लिहाजा मौला यहीं से मेरा सलाम ले लो, अस्सलामु अलैक या अमीरुल मोमिनीन, एक जुमला कहा पलट आया। अब जब इधर कर्ज वाले ने दबाव बनाया या पैसा या जियारत, तब तक इसको ये सड़क छाप जियारत, या सड़क छाप ही तो कही जाएगी ना, या अली सलाम वाली, तब तक उसको ये वाली याद आएगी। कायदे के एतबार से सलाम किया तो जियारत कही जाएगी। उसने कहा ठीक है नहीं मानते तो एक जियारत, कहां एक जियारत, कहा जाओ मैंने एक जियारत दी, दिमाग में वही है सड़क वाली या अली सलाम। उसने भी कहा ठीक जाइए मैंने अपना कर्ज माफ किया, बात खत्म हो गई। रात को ये सोए, ख्वाब में देखा तमाम जियारतों में मकबूल तरीन जियारत हाथ से निकल गई है। क्यों? इसलिए कि दुखे हुए दिल के साथ थी, वाकई इश्क के साथ थी, वहां ना दिखावा था ना नामो नमूद था। या अल्लाह तेरा लाख एहसान है कि तूने ऐसे घर में पैदा कर दिया कि अली मिल गए, तेरा लाख एहसान है, जहां तूने इतना एहसान किया पालने वाले के एहसान और कर दे, जब तक जिंदा है दरे अहले बैत से वाबस्ता रख, दरे अली से वाबस्ता रख। आज 7 मुहर्रम, आम तौर पर आप क्या नहीं मालूम, मैं अपने एतबार से पढ़ रहा हूं, हम लोगों के इलाके में 7 मुहर्रम को उमूमन यादगार इमाम हसन हजरत कासिम इब्न अल हसन का जिक्र होता है। जनाब कासिम की उम्र करबला में कई साल की थी? 13 साल। करबला किस सन में हुई है? सन 61, 61 का 10 दिन, तो मेन 60 मान लिया जाए। इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत कब हुई है? 50। इमाम की शहादत के 10 बरस के बाद वाकये करबला हुआ और कासिम की उम्र उस वक्त थी 13 साल। तो इमाम हसन अलैहिस्सलाम की शहादत के वक्त कासिम की उम्र क्या थी? 3 साल। लेकिन उस वक्त भी इमाम को करबला याद थी। 3 साल के बच्चे से वसीयत की जा रही है। कहते हैं जब जहर ने असर करना शुरू किया और इमाम अलैहिस्सलाम इमाम हसन हा के जो है वो जिगर के टुकड़े गिरने लगे, इमाम हुसैन अलैहिस्सलाम ने गिरिया करना शुरू किया। अचानक इमाम हसन मुतवज्जे हुए, क्या बात है भैया हुसैन क्यों रो रहे हो? कहा आपको इस हालत में देख करके आंसू नहीं आएगा। इमाम हसन ने उस वक्त फरमाया 10 साल पहले, वलाकिन ला यौमक या अबा अब्दुल्लाह, मगर ए हुसैन तुम्हारी करबला से बढ़ के कोई दिन नहीं है। और उस वक्त कहते हैं 3 साल के बच्चे को कासिम के बाजू पर तावीज़ बांध दी,
जब सारी दुनिया का गम तुम्हारे सीने पर इकट्ठा हो जाए तब ये तावीज़ खोलना। 3 साल के बच्चे को कहाँ याद रहेगा कि बचपने में बाप ने क्या, लेकिन माँ तो है ना। कहते हैं करबला आ गए 13 साल के कासिम हैं, बार बार आते हैं चचा इजाज़त ना, तुम मेरे भाई की निशानी हो, तुम मेरे हसन की निशानी हो। जब बार बार आके इजाज़त मांगते हैं और नहीं मिलती, आजीज आके अपने मखसूस खैमे में आए, सर जानुओं में डाल के कासिम ने रोना शुरू किया। माँ तड़प के आ गई, क्या बात है बेटा, का मांगते हैं इजाज़त चचा इजाज़त नहीं देते। तब माँ ने कहा बेटा जाते जाते बाप ने तुम्हारे बाजू पर एक तावीज़ बांधी थी, कहा था जब सबसे जो है वो सख्त दिल पे मुसीबत आए तो खोल लेना। इससे बढ़ के मुसीबत क्या हो सकती है बेटा कि इमाम की नुसरत की इजाज़त न मिले। माँ ने तावीज़ खोला, ये देखो लिखा है बेटा असर आशूरा हुसैन की मदद करो। पर्चा मिल गया, खुश खुश आ गए चचा के बाद, चचा इजाज़त ना, तुम मेरे भाई की निशानी हो। फरमाया मगर बाबा कह रहे हैं बेटा जाओ, बाबा हसन कह रहे हैं जाओ। कहाँ, वो खत दिखलाया। बहुत दिनों के बाद भाई ने भाई की तहरीर देखी, कासिम को कलेजे से लगाया। रिवायत यहाँ तक कहती रोते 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 इमाम हुसैन बेहोश हो गए कासिम को लिपटा के। थोड़ी देर के बाद होश आया, खुद अपने हाथ से कासिम को सवार किया। इतने कम सिन थे, 13 बरस की उम्र ना, इतने कम सिन थे कि बाज यहाँ तक कहते हैं घोड़े के बैठने पर बैठने के बाद वो जो क्या कहते हैं रकाब होती है, रकाब तक कासिम का पैर नहीं पहुँच रहा था, उसको काट के छोटा किया गया। कासिम मैदान में आए, लेकिन सुनने लायक यहाँ है। इब्ने साद ने कहा अजरक से अजरक शामी 4000 सवारों के बराबर है, जा इस बच्चे के मुकाबले में। आगा अजरक को बुरा लग गया, मैं बच्चे के मुकाबले में? इब्ने साद ने कहा बच्चा नहीं है, शेर का बच्चा है। कहा मेरे लिए तो एक बेटा इसके लिए काफी है। एक बेटा गया, कासिम ने वासले जहन्नम कर दिया, दूसरा तीसरा चौथा। इस अजरक के 4 बेटे 13 साल के नौजवान ने वासिले जहन्नम कर दिया। अब किताब पढ़ने की ज़रूरत नहीं, अपनी अक्ल से सोचिए कि अजरक की जो है वो कैफियत क्या रही होगी। पूरे गुस्से से तमतमाता हुआ सवार हुआ घोड़े पर, कहता हुआ चला आज अगर इस जवान का दाग इसकी माँ के सीने पे न रखा तो मेरा नाम भी अजरक नहीं है। पूरे गुस्से में आया, इधर आके कासिम से गुफ्तगू शुरू हुई। इतने में कासिम ने तलवार चलाई, मेरा जुमला नहीं, बाज़ बुजुर्ग कहते हैं जैसे खीरा काटा जाता है, कासिम ने अजरक को 2 हिस्सों में तकसीम कर दिया। मगर अब मत कहो क्या हुआ, ऐलान हुआ कि ये शेर के बच्चे हैं, एक एक करके इनसे मुकाबला नहीं हो सकता, टूट पड़ो सारी फौज। 13 साल के बच्चे पर हमलावर हो गई। नतीजा ये हुआ कासिम से घोड़े पे संभला न गया, घोड़े से जमीन पर आए, आवाज दिया अम्मा अदरिकनी चचा, मेरी नुसरत कीजिए। अल्लाहु अकबर, इमाम चले, लेकिन जान हुआ कि अल्लाह न करे किसी, अब कासिम जो घोड़े से गिरे, इमाम हुसैन को आता देख फौज में भगदड़ मची। कासिम के सीने पर घोड़े की टापें पड़ती थी, अभी कासिम के जिस्म में जान बाकी है, जब घोड़े की टापें पड़ती थी तड़प के कहते थे चचा मेरा जिस्म घोड़ों की टापों के नीचे, चचा मेरा जिस्म घोड़ों की टापों के नीचे। जैसे भी हुआ इमाम कासिम के सरहाने पहुंचे, अब कासिम शहीद हो चुके थे। इमाम ने भतीजे के सरहाने बैठ के सिया पढ़ना शुरू किया, बेटा मेरे लाल कासिम तेरे चचा के लिए कितनी सख्त मंजिल है कि तू चचा को पुकारे और चचा पहुंच ना सके, और अगर पहुंचे तो पहुंचने का कोई फायदा ना। وَسَيَعْلَمُ الَّذِينَ ظَلَمُوا أَيَّ مُنْقَلَبٍ يَنْقَلِبُونَ